एक हरे भरे जंगल में एक प्यारा सा तोता मिठू अपनी माँ के साथ रहता था। उनकी छोटी सी झोपड़ी बारिश में टपकने लगी। मिठू ने कहा, माँ, हम मिलकर नया घर बनाएंगे। तभी पास के गांव से एक प्यारी सी कार्टून जैसी दिखने वाली लड़की आई और बोली, मैं भी मदद करूंगी। तीनों ने मिलकर लकड़ियां और पत्ते जुटाए और एक सुंदर छोटा सा घर बना लिया। माँ मुस्कुराई, मिठू खुश हुआ और सबने समझा, मिलकर काम करने से हर सपना पूरा होता है।